happy and a vibrant day. Myself, Sushmita Sahu, and today I am going to take English, and in English I am going to take class 12, book Flamingo, lesson 2, The Lost Spring by Ennis Jung. And in this I am going to, this is my part 2 video, YouTube, and in this I am going to take question and answers. You can see the link in my description box and you can go for the lesson explanation from there. So let's start. If you like my video, kindly subscribe for it and don't forget to press the bell icon. So let's start with the first question, and that is, what is Sahib looking for in garbage dumps? Where is he and where has he come from? Sahib garbage mein kya, kachre mein kya dhoon raha hai aur wo kahan se aaya hai? To Sahib kachre mein gold dhoondta hai, sona dhoondta hota hai, aur he has come from Bangladesh. What explanation does the author offer for the children not wearing footwear? आपको पता है story में वो बताते हैं कि सभी बच्चे नंगे पैर होते हैं, तो author क्या explanation देता है? Explanation आपको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है. वो बोलते हैं कि बच्चे बहुत गरीब हो है और कई बार Indian traditions ऐसे हैं जिसमें कि उनको नंगे पैर रहना पड़ता है. Then what makes the city of Firozabad famous? Firozabad सभी को पता है कि वो वहाँ की कांच की चूड़ियों के लिए जाना जाता है. Then mention the hazards of working in the glass bangle industries. Now जैसा कि मैंने lesson explanation के समय बताया था कि जो glass bangles होते हैं वो एक dark room में बनते हैं जहाँ पे flickering of oil lamp की बस थोड़ी सी light होती है, and they weld pieces of coloured glasses into circle of a bangle. तो छोटे-छोटे pieces को वो add join करके एक bangle बनाते हैं, और जब वो join करते हैं तो उससे छोटे-छोटे कांच उनकी आँखों में भी जाते हैं जो कि बहुत हानिकारक होते हैं, और जो हीट है जिस टेम्परेचर पे वो उसको जोड़ते हैं वो भी बहुत डेंजरस होता है. As such, it is not according to the laws. Now, how is Mukesh attitude to the his situation different from that of Mukesh family? देखिए जो बुजुर्ग लोग हैं वो ये मानते थे कि जिस कास्ट में बच्चे ने जन्म लिया उसको वो ही काम करना है. अब चीजें परिस्थितियां बहुत चेंज हो चुकी है, अब ऐसा जरूरी नहीं है. उसी तरह मुकेश के जो ग्रैंडफादर थे वो ये मानते थे क्योंकि मुकेश एक बैंगल बनाने वाले के यहाँ हुआ है तो उसका काम बैंगल बनाना ही है, जबकि सभी को पता है कि मुकेश ये नहीं चाहता था, वो कार मैकेनिक होना चाहता था. What would you be some of the reasons for the migration of people from villages to city? Now this is a question कि लोग village से city क्यों आते हैं? मैंने कुछ अपने कारण दिए हैं, आप इसमें अपने आप सोच के भी कारण लिख सकते हैं. Now comes the next question, question 2. Would you agree that promise made to the poor children are rarely kept? जो promise हम गरीब बच्चों को करते हैं उसको हम बहुत ही rarely पूरा कर पाते हैं, क्या आप ऐसा सोचते हैं? Why do you think this happens in the incidents narrated in the text? आप ऐसा क्यों सोचते हैं? And जो incident book में दिया हुआ है उसके accordingly आपकी क्या सहमति है? So the promises made to the poor are rarely kept is quite true. The author asks Sahib half jokingly whether he will come to her school if she starts one. Sahib agrees to do so. A few days later, he asks if the school is ready. The writer feels embarrassed. जैसे कि आपको पता है कि साहिब राइटर से पूछता है कि क्या आप स्कूल खोलेंगे? राइटर बोलती है हाँ, मैं तुम्हारे लिए जरूर खोलूंगी, तुम आओगे क्या? और जब फिर नेक्स्ट बार जब साहिब राइटर को मिलता है तो वो उससे पूछता है कि तुम्हारा स्कूल खुल गया? तो this was very embarrassing for the writer. So that's why it is कि promises are hardly kept. What forces conspire to keep the workers in the bangle industry of Firozabad in poverty? So the answer is given. You may go through it. मैं explain पहले ही कर चुकी हूँ. Next question is, how in your opinion can Mukesh realize his dream? Now this is क्वेश्चन जिसमें आप अपने मन से भी लिख सकते हैं क्योंकि आपका ओपिनियन पूछा है. यहाँ मैंने बताया है, आप इसको भी कॉपी कर सकते हैं. दिस आंसर इज बिट लेंदी. ये आपके उसी का आंसर का कंटिन्यूएशन चल रहा है. नाउ वी कम टू नेक्स्ट. ये आंसर मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि बैंगल बनाने की फैक्ट्री में कितना हैजर्ड होता है, कितना
मुश्किलें होती हैं उस बारे में मैं पहले ही बता चुकी हूँ. व्हाई शुड चाइल्ड लेबर बी एलिमिनेटेड एंड हाउ, इस प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि चाइल्ड लेबर जो है वो कैसे खत्म की जा सकती है और कैसे उसको हम बंद कर सकते. तो यहाँ मैंने आंसर दिया हुआ है, चाइल्ड लेबर शुड बी एलिमिनेटेड बिकॉज द चिल्ड्रेन एम्प्लॉयड एट टेंडर एज एज अ डोमेस्टिक सर्वेंट, डिश वॉशर्स एट द रोड साइड ढाबाज एंड इज एंड इन हेजिडियस इंडस्ट्रीज मेक्स ग्ला मेकिंग ग्लास बैंगल ब्रिक्स. ब्रिक्स की वहां स्पेलिंग रॉन्ग है, प्लीज उसको ठीक कर लीजिएगा. BIRCKS होगा. क्रैकर्स एक्सेट्रा दे लूज द स्प्रिंग लेट इज द चार्म टूवर्ड्स द लाइफ एंड लॉट्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी उन पे शोल्डर हो जाती है. और दिस कैन बी एलिमिनेटेड, कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, जो कुछ एनजीओज हैं वो इसके लिए वर्क करें, हम स्वयं को ठीक करें और हम ये मान लें कि हम किसी भी छोटे बच्चे को नहीं करेंगे और उनकी एजुकेशन में उनकी हेल्प करेंगे. वंस दे आर एजुकेटेड, अगर बच्चा पढ़ लिख गया तो वो खुद ही समझदार हो जाता है. विद दिस आई वुड लाइक टू थैंक यू ऑल. हैव चिल्ड्रन, आप अपने सपने बिल्कुल सपनों को उड़ान देते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और आप जरूर अपनी उम्मीदों को पे खड़े उतरेंगे. विद दिस थैंक यू, बाय.